Good morning, all of you. In today's class, I will tell you about punctuation. What is punctuation and how to use punctuation mark in our writing? So, the first question arises in our mind, that is, what is punctuation marks? Punctuation marks are essential when you are writing something. They show the reader where sentence start and finish. And if they are used properly, they make your writing easy to understand. In this class, I will give you a practical guidance on how to use comma, full stop and ellipsis mark of punctuation correctly so that your writing will always be clear and effective. There is a list of punctuation mark. The first one is full stop or period. In British English, we say full stop. In American English, we say period. Second is ellipsis mark. Third, comma. Fourth, colon. Fifth, semicolon. Sixth, question mark. Seventh, exclamation mark. Eighth, quotation mark. Ninth, parenthesis. Tenth, apostrophe. 11th, hyphen and dash. Now, first one is full stop. How to use full stop? The rules for using full stops are, the first one is, use a full stop at the end of a complete sentence, that is a statement. Means किसी भी complete sentence के बाद जो कि एक statement होगी, हम full stop को place करते हैं. For example, I know that you would never break my trust intentionally. So intentionally पे आके sentence हमारा complete हो रहा है, तो इसके बाद हमने full stop को place किया. Second rule, if the last word in a sentence end in a full stop, do not use another full stop after it. Means, अगर कोई भी sentence ऐसा है जो abbreviation के बाद हमारा end हो रहा है. Abbreviation क्या होती है? हमारी shorter form of words होती है. Words को shorter form में लिखने के लिए हम उनके बीच में full stop mark को लगाते हैं और उसके end में भी full stop mark को लगाते हैं. वो हमारी abbreviation form होती है words की, phrases की. तो अगर कोई भी सेंटेंस हमारा ऑलरेडी एक फुल स्टॉप से एंड हो रहा है, तो उसके बाद दोबारा से फुल स्टॉप प्लेस करने की नीड नहीं होती. फॉर एग्जांपल, आई नो दैट एमडी का फुल फॉर्म क्या हो गया? डॉक्टर ऑफ मेडिसिन. तो डॉक्टर ऑफ मेडिसिन को हमने शॉर्टर फॉर्म में कैसे लिख दिया? एम फुल स्टॉप डी डॉट बी से हम कहते हैं, उसके बाद फुल स्टॉप. सो डी के बाद ऑलरेडी एक फुल स्टॉप आ रहा है, तो इसके बाद हमें दूसरा फुल स्टॉप लगाने की नीड नहीं होती. नेक्स्ट इज एलिप्सिस मार्क. एलिप्सिस मार्क्स क्या होते हैं हमारे और कैसे हम एलिप्सिस मार्क्स को यूज करते हैं अपनी राइटिंग में? रूल फॉर एलिप्सिस मार्क, द थ्री डॉट मेथड इज यूज्ड फॉर एलिप्सिस मार्क्स. यूज नो मोर देन थ्री मार्क्स वेदर द ओमिशन ऑकर in the middle of a sentence or between sentence or in the last of the sentence. Means, ellipsis marks क्या होते हैं हमारे? Three dot होते हैं. तीन dot हम लगा देते हैं, वो हमारे ellipsis marks कहलाते हैं. और हम किस लिए इन्हें use करते हैं? क्या show करने के लिए? We use ellipsis mark to show an omission or leaving out of a word or words in a quote. जब हम कोई भी quotation हमने कहीं से ली है और उसी कोटेशन को हम रीराइट कर रहे हैं, तो उसको शॉर्टर फॉर्म देने के लिए, शॉर्ट में लिखने के लिए, जब हम बीच का कुछ पार्ट छोड़ के लिखने के बजाय सिर्फ तीन डॉट लगा देते हैं, तो वहाँ पे मीनिंग उसका सेम वही रहता है जो उसका कंप्लीट कोटेशन का है. सिर्फ हम थोड़ा उसको शॉर्ट कर देते हैं एलिप्सिस मार्क को लगा के. फॉर एग्ज़ाम्पल, original sentence, the regulation states all agencies must document overtime or risk losing federal funds. ये हमारा complete quotation है. Quotation क्या है? All agencies must document overtime or risk losing federal funds. अब जब इसी quotation को हम rewrite कर रहे हैं, तो हम पूरा complete ना लिख के इसमें ellipsis mark का use कर लेते हैं, जिसमें हमें राइटिंग का पोर्शन जो है वो कम हो जाता है. फॉर एग्जाम्पल, द रेगुलेशन स्टेट ऑल एजेंसीज मस्ट डॉक्यूमेंट ओवर टाइम एंड देन थ्री डॉट एलिप्सिस मार्क.
तो इसका मतलब क्या हो गया कि इन एलिप्सिस मार्क का मीनिंग यह होगा और रिस्क लूजिंग फेडरल फंड्स। सो इस तरह से शॉर्टर फॉर्म में लिखने के लिए कोटेशन को हम एलिप्सिस मार्क का यूज़ करते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर दिस, लाइक आफ्टर स्कूल आई वेंट टू हर हाउस विच वॉज ए फ्यू ब्लॉक्स अवे एंड देन केम होम। ये हमारा ओरिजिनल सेंटेंस है, लेकिन जब हमें एलिप्सिस मार्क यूज़ करते हुए इस सेंटेंस को रीराइट करेंगे देन हम इस तरह से लिख सकते हैं, आफ्टर स्कूल आई वेंट टू हर हाउस एलिप्सिस मार्क एंड देन केम होम। सो हमने कौन सा पार्ट रिमूव किया, हमने रिमूव किया विच वॉज ए फ्यू ब्लॉक्स अवे, और इसको रिप्लेस किससे किया, थ्री डॉट से किया। ये थ्री डॉट हमारे क्या कहलाते हैं, एलिप्सिस मार्क कहलाते हैं, जो मीनिंग जो ओरिजिनल कोट का जो मीनिंग है उसको चेंज नहीं करते। ओके, सो इस तरह से हम एलिप्सिस मार्क्स का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट इज कोमा, हाउ टू यूज कोमा। नाउ द फर्स्ट रूल फॉर यूजिंग कोमा इज टू अवॉइड कंफ्यूजन यूज कोमास टू सेपरेट वर्ड्स एंड वर्ड्स ग्रुप विद ए सीरीज ऑफ थ्री और मोर। मीन्स जब हम रिटन फॉर्म में थ्री और थ्री से ज़्यादा चीज़ों का डिस्क्रिप्शन दे रहे होंगे तो उनको सेपरेट करने के लिए, उन वर्ड्स को एक दूसरे से सेपरेट करने के लिए हम कॉमा का यूज़ करते हैं, ताकि कोई भी कन्फ्यूज़न मीनिंग में क्रिएट ना हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, माई प्रॉपर्टी इज़ टू बी स्प्लिट अमंग माई हस्बैंड डॉटर सन एंड नेफ्यू। सो यहाँ पे क्या है, फोर कैंडिडेट हैं, हस्बैंड, हस्बैंड के बाद कॉमा, डॉटर, डॉटर के बाद कॉमा, सन, सन के बाद कॉमा एंड नेफ्यू, फुल स्टॉप। अगर हम कहते हैं कि सन के बाद नेफ्यू आ गया है और सन और नेफ्यू के बीच में एंड है, तो क्या हम सन के बाद में कॉमा को हटा सकते हैं? अगर हम सन के बाद कॉमा को हटा देंगे तो दैट मीन्स जो प्रॉपर्टी टोटली डिस्ट्रीब्यूट होगी वो थ्री पार्ट में होगी। वन पार्ट इज़ फॉर हस्बैंड, सेकेंड पार्ट इज़ फॉर डॉटर एंड थर्ड पार्ट इज़ फॉर सन एंड नेफ्यू। तो पूरा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाएगा, लेकिन हमें शो क्या करना है रिटर्न में कि प्रॉपर्टी के जो है वो फोर पार्ट हो रहे हैं, वो फोर पार्ट्स में डिवाइड होगी। दैट्स वाई हमें सन के बाद भी कॉमा को प्लेस करना होगा, ताकि जो मीनिंग है वो अच्छे से क्लियर हो जाए। Omitting the comma after son would indicate that the son and nephew would have to split one third of the property. Means क्या होगा, one third property जो होगी वो son और nephew दोनों की होगी, जो आपस में उनमें distribute होगी इस तरह से। So to clear confusion we use commas to separate words and group of words. Second rule for comma, use a comma to separate two adjective when the word and can be inserted between them. Means दो adjective को separate करने के लिए हम comma का use करते हैं, और जब हमें ऐसा लगे कि comma के बजाय हम इन दोनों को एक दूसरे से separate करने के लिए and का भी use कर सकते हैं, तो ऐसी जगह पर हम comma भी use कर सकते हैं। For example, he is a strong, comma, healthy man. We can say he is a strong and healthy man. सो अगर इनके बीच में हम एंड भी लगाते हैं दैट इज़ क्वाइट ओके, लेकिन अगर कॉमा से भी इनको सेपरेट करते हैं दैट इज़ ऑल्सो क्वाइट ओके। नेक्स्ट रूल, यूज़ कॉमास बिफोर और सराउंडिंग द नेम और टाइटल ऑफ ए पर्सन डायरेक्टली। जब हम किसी भी पर्सन को, किसी भी नेम को या किसी भी टाइटल को डायरेक्टली एड्रेस कर रहे होंगे तो उससे पहले और उसके जस्ट बाद में भी हम कॉमा को प्लेस करेंगे, ठीक है। जब किसी भी नेम और टाइटल ऑफ ए पर्सन को डायरेक्टली एड्रेस करेंगे तो उससे पहले और उसके बाद दोनों जगह हमें कॉमा प्लेस करना होगा। फॉर एग्जांपल, विल यू ऐशा डू दैट असाइनमेंट फॉर मी, तो हम किसको एड्रेस कर रहे हैं, ऐशा को, तो हमने उसके पहले और उसके बाद में कॉमा प्लेस किया है। सेकेंड एग्जाम्पल, येस डॉक्टर आई विल,
यस डॉक्टर आई विल, तो किसको एड्रेस किया जा रहा है? डॉक्टर को एड्रेस किया जा रहा है. सो डॉक्टर से पहले और डॉक्टर के जस्ट बाद भी हमने कॉमा को प्लेस किया है. नाउ नेक्स्ट रूल फॉर यूजिंग कॉमा दैट इज use a comma to separate the day of the month from the year and after the year. Means जब specific date दी होगी तो date को year से distribute करने के लिए हमें comma का use करना होगा. Month के साथ date जब दी होगी और year को next जो हमारा sentence का part होगा जो just year के बाद आ रहा होगा उसके बाद भी उसे separate करने के लिए comma place करना होगा. Means डेट से पहले डेट के जस्ट बाद कोमा प्लेस करेंगे और ईयर के जस्ट बाद भी हमें कोमा प्लेस करना होगा. फॉर एग्जाम्पल शी टॉक्ड टू हर हस्बैंड ऑन दिसंबर 5, 2003 इन मिल वैली कैलिफोर्निया. सो दिसंबर 5 डेट क्या दी हुई है 5 दिसंबर. इसके जस्ट बाद हमने कॉमा प्लेस किया इसे ईयर से सेपरेट करने के लिए. ईयर इज 2003. इसके जस्ट बाद कॉमा प्लेस किया इसे रिमेनिंग पार्ट ऑफ द सेंटेंस से सेपरेट करने के लिए. सो इस तरह से हम कॉमा का यूज़ करेंगे. नाउ देयर इज वन पॉइंट, इफ एनी पार्ट ऑफ द डेट इज ओमिटेड लीव आउट द कॉमा. मीन्स अगर खाली मंथ दिया है उसमें से डेट को ओमिट कर दिया है देन डेट के मंथ और ईयर के बीच में हम कॉमा को प्लेस नहीं करेंगे, उसको हम ओमिट कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल आई टॉक्ड इन दिसंबर 2003 इन मिल्स वैली. सो ईयर के बाद हमने कॉमा प्लेस किया है लेकिन मंथ और ईयर के बीच में जो कॉमा था जस्ट बिकॉज ऑफ डेट उसको हमने रिमूव कर दिया. नेक्स्ट रूल, use commas to set off expression that interrupt the flow of the sentence. जब हम comma का use करते हैं उन set of expression को दिखाने के लिए जो sentence के normal flow को interrupt कर रहे होते हैं. एक sentence का normal flow होता है उसको interrupt करने के लिए जो set of expression या set of words दिए होते हैं उनके पहले और उनके बाद में हम comma को place करते हैं. For example, I am वेरी नर्वस अबाउट दिस. ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है, फ्लो ऑफ द सेंटेंस है. आई एम वेरी नर्वस अबाउट दिस. लेकिन यहाँ पे सेट ऑफ वर्ड्स जो हैं जो इंटरप्ट कर रहे हैं इस सेंटेंस के फ्लो को वो क्या है? एज यू हैव प्रोबेबली नोटिस्ड. एज यू हैव प्रोबेबली नोटिस्ड. सो आई एम एज यू हैव प्रोबेबली नोटिस्ड वेरी नर्वस अबाउट दिस. सो सेट ऑफ वर्ड्स है एज यू हैव प्रोबेबली नोटिस. इसके पहले और इसके बाद में हमने कॉमा को प्लेस किया. दिस इज ऑल्सो ए रूल फॉर यूजिंग कॉमा. नेक्स्ट इज इफ समवन और समथिंग इज सफिशियंटली आइडेंटिफाइड द डिस्क्रिप्शन फॉलोइंग इट इज कंसिडर्ड नॉन एसेंशियल एंड शुड बी सराउंडेड बाई कॉमास. मीन्स अगर कोई ऑलरेडी कोई भी थिंग या कोई भी पर्सन ऑलरेडी आइडेंटिफाइड है और उसके बारे में कुछ भी नॉन एसेंशियल डिस्क्रिप्शन दे रहा है जो ज़रूरी नहीं था सेंटेंस के प्रॉपर मीनिंग के लिए प्रॉपर फ्लो के लिए, तो उसके पहले और उसके बाद में भी जो नॉन एसेंशियल डिस्क्रिप्शन होगा उसके पहले और बाद में भी हम कॉमा का यूज़ करेंगे. फॉर एग्ज़ाम्पल फ्रेडी, नॉर्मल सेंटेंस क्या है? फ्रेडी वॉज द ओनली पर्सन अवेलेबल विद रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन. लेकिन नॉन एसेंशियल डिस्क्रिप्शन क्या दिया गया है? फ्रेडी हु हैज़ ए लिम्प. हु हैज़ ए लिम्प. सो ये हु हैज़ ए लिम्प क्या है? नॉन एसेंशियल डिस्क्रिप्शन है जो सेंटेंस में रिक्वायर नहीं था लेकिन फिर भी दिया गया है. सो इसको हम कॉमा से सेपरेट करेंगे. इसके पहले भी कॉमा लगाएंगे और बाद में भी कॉमा लगाएंगे. सो दिस इज नेक्स्ट इज When starting a sentence with a weak clause, use a comma after it. Conversely, do not use a comma when the sentence starts with a strong clause followed by a weak clause. Means, जब sentence हमारा dependent clause से शुरू होगा तो उसके just बाद हम comma place करेंगे और बाद में independent clause आएगी. लेकिन अगर हमारा sentence independent और strong clause से शुरू होगा
और उसके बाद में डिपेंडेंट क्लोज आएगी तो हम बीच में कॉमा नहीं लगाएंगे. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर नॉट श्योर अबाउट दिस लेट मी नो नाउ. सो पहली क्लोज क्या हमारी वीक क्लोज है, इफ यू आर नॉट श्योर अबाउट दिस. सो इसके जस्ट बाद हमने कॉमा प्लेस किया है. देन हमारी स्ट्रॉन्ग क्लोज आती है लेट मी नो नाउ. नेक्स्ट एग्जाम्पल में लेट मी नो नाउ इफ यू आर नॉट श्योर अबाउट दिस, तो हमने क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया. अब हमारी स्ट्रॉन्ग क्लोज जो है वो पहले आ गई और जो हमारी वीक क्लोज थी वो बाद में चली गई. सो अब दोनों के बीच में कॉमा की रिक्वायरमेंट नहीं है. सो कीप इन माइंड कि जब भी हमारी वीक क्लोज पहले आएगी और स्ट्रॉन्ग क्लोज बाद में आएगी तो दोनों को सेपरेट करने के लिए कॉमा का यूज़ होगा. लेकिन जब स्ट्रॉन्ग क्लोज पहले आएगी और वीक क्लोज बाद में आएगी तो दोनों के बीच में कॉमा का यूज़ नहीं होगा. नेक्स्ट रूल, यूज़ ए कॉमा टू सेपरेट टू स्ट्रॉन्ग क्लोजेज जॉइंड बाई कंजंक्शन एंड और बट फॉर नॉर. यू कैन ओमिट द कॉमा इफ़ द क्लोजेज आर बोथ शॉर्ट. मीन्स जब कोई ऐसा सेंटेंस होगा जिसमें दोनों इंडिपेंडेंट क्लोजेज होगी, दोनों स्ट्रॉन्ग क्लोजेज होगी और वो कंजंक्शन से जॉइंड होगी, तो कंजंक्शन से पहले हम हमेशा कॉमा का यूज़ करेंगे. हमेशा दो इंडिपेंडेंट क्लोज जो हमारी कंजंक्शन से जॉइंड होगी, कंजंक्शन से पहले हम कॉमा प्लेस जरूर करेंगे. लेकिन अगर हमारी जो क्लोजेज है वो बहुत शॉर्ट है तो ऐसी शॉर्ट क्लोजेज के लिए हम बीच में सिर्फ कंजंक्शन का यूज़ करेंगे, कॉमा का यूज़ नहीं करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, आई हैव पेंटेड द एंटायर हाउस. क्या है, एक इंडिपेंडेंट क्लोज है और लॉन्ग है. नेक्स्ट इज बट ही इज़ स्टिल वर्किंग ऑन सेंडिंग द डोर्स. सो दो इंडिपेंडेंट क्लोज है, लॉन्ग क्लोज है, दोनों को बट कंजंक्शन से जोड़ा गया है. सो बट से पहले हमने कॉमा प्लेस किया है. नेक्स्ट एग्जाम्पल, आई पेंट एंड ही राइट्स. दो इंडिपेंडेंट क्लोज है, दोनों शॉर्ट हैं, सो इसी वजह से दोनों के बीच में कंजंक्शन पुट किया गया लेकिन कॉमा को पुट नहीं किया गया. तो कीप इन माइंड कि जब दो इंडिपेंडेंट क्लोजेज होंगी जिन्हें कंजंक्शन से जोड़ा जाएगा और वो लॉन्ग होंगी तो कंजंक्शन से पहले कॉमा प्लेस किया जाएगा. लेकिन जब दो इंडिपेंडेंट क्लोज होगी और उन्हें और वो शॉर्ट फॉर्म में होंगी, बहुत शॉर्ट होंगी, तो उनके बीच में सिर्फ कंजंक्शन लगाया जाएगा, कॉमा प्लेस नहीं किया जाएगा. नेक्स्ट इज यूज़ द कॉमा टू सेपरेट टू सेंटेंसेस इफ़ इट हेल्प्स टू अवॉइड कन्फ्यूजन. जब हमें दो सेंटेंस को सेपरेट करना हो तो जहाँ पे सेपरेट करने के बाद जो हमारा कन्फ्यूज़न है वो बिल्कुल दूर हो जाएगा, सेंटेंस बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, तो ऐसे में सेपरेट करने के लिए हमें कॉमा यूज़ करना चाहिए. फॉर एग्ज़ाम्पल, आई चूज़ द कलर रेड एंड ग्रीन एंड ब्लू वॉज हिज फर्स्ट चॉइस. सो अगर हम कॉमा नहीं लगाते ग्रीन के जस्ट बाद, सो मीनिंग कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा. वो होगा आई चूज़ द कलर रेड ग्रीन एंड ब्लू वॉज हिज फर्स्ट चॉइस. सो जो मीनिंग होगा टोटली अनक्लियर हो जाएगा कि मैंने कौन से चूज़ किए, उसकी कौन सी फर्स्ट चॉइस थी. अभी जो सेंटेंस में कॉमा प्लेस किया गया उसकी वजह से इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं है. दैट मीन्स मैंने रेड और ग्रीन को चूज़ किया और उसकी पहली चॉइस ब्लू थी. सो पूरा जो कन्फ्यूज़न है वो ख़त्म कर दिया गया बाय यूजिंग दिस कॉमा. सो दिस इज़ हाउ वी आर गोइंग टू यूज़ कॉमा. नेक्स्ट रूल, यूज़ कॉमास टू इंट्रोड्यूस डायरेक्ट कोटेशन शॉर्टर दैन थ्री लाइन्स. जब हम डायरेक्ट कोटेशन को इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं सो उसको रिमेनिंग पार्ट ऑफ द सेंटेंस से सेपरेट करने के लिए भी हम कॉमा का यूज़ करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, ही एक्चुअली सेड आई डोंट केयर. सो हमारी डायरेक्ट कोटेशन क्या है, आई डोंट केयर. सो डायरेक्ट कोटेशन को सेपरेट करने के लिए, इंट्रोड्यूस करने से पहले हमने कॉमा को प्लेस किया है. नेक्स्ट रूल, यूज़ ए कॉमा टू सेपरेट ए स्टेटमेंट फ्रॉम ए क्वेश्चन. जब एक ही सेंटेंस में एक स्टेटमेंट भी दी होगी और क्वेश्चन भी दिया होगा देन दोनों को सेपरेट करने के लिए बीच में कॉमा प्लेस किया जाएगा. आई कैन गो, ये क्या हमारी स्टेटमेंट है, एक कम्प्लीट सेंटेंस है. कैन नॉट आई, ये हमारा क्वेश्चन है. सो दोनों को सेपरेट करने के लिए बीच में कॉमा का यूज़ किया गया है. लास्ट रूल, यूज़ ए कॉमा टू सेपरेट कॉन्ट्रास्टिंग पार्ट्स ऑफ ए सेंटेंस. जब सेंटेंस में दो पार्ट दिए गए हो और वे दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्रास्ट कर रहे हो तो उनको सेपरेट करने के लिए भी कॉमा का यूज़ किया जाता है. फॉर एग्जाम्पल,
दैट इज़ माई मनी नॉट योर्स, यह मेरी मनी है तुम्हारी नहीं है. सो दोनों जो पार्ट है वो एक दूसरे को कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं, दैट्स वाई दोनों के बीच में कॉमा को प्लेस किया गया है. नेक्स्ट इज यूज ए कॉमा वैन बिगनिंग सेंटेंस विद इंट्रोडक्टरी वर्ड्स सच एज वेल नाउ और येस. मीन्स हम कॉमा को यूज़ करेंगे हमेशा जब हम किसी सेंटेंस को बिगिन कर रहे हैं इंट्रोडक्टरी वर्ड्स से, जैसे कि सच एज वेल नाउ येस. इस तरह के वर्ड्स जब हम सेंटेंस के बिगिनिंग में यूज़ कर रहे हैं तो इनके जस्ट बाद हम कॉमा का यूज़ करेंगे. फॉर एग्ज़ाम्पल येस आई डू नीड दैट रिपोर्ट. सो सेंटेंस हमारा क्या है, आई डू नीड दैट रिपोर्ट, मुझे वह रिपोर्ट चाहिए. लेकिन हमने इंट्रोडक्टरी वर्ड्स क्या लिए हैं, येस. सो येस के जस्ट बाद हमने कॉमा को प्लेस किया है. नेक्स्ट एग्जाम्पल वेल आई नेवर थॉट आई वुड लिव टू सी द डे. सो जो इंट्रोडक्टरी वर्ड है हमारा वेल है, सो वेल के जस्ट बाद कॉमा को प्लेस किया गया है. नेक्स्ट रूल यूज कॉमा सराउंडिंग वर्ड सच एज देयरफॉर एंड हाउएवर व्हेन दे आर यूज्ड एज इंटरप्शन. जब एक नॉर्मल फ्लो सेंटेंस का होगा और उस फ्लो में कुछ वर्ड्स जैसे कि देयरफॉर हाउएवर यूज़ किए जाएंगे जो सेंटेंस को में इंटरप्टर के तौर पे होंगे, सेंटेंस को इंटरप्ट कर रहे होंगे, सो उनके पहले और उनके बाद में हम कॉमा को प्लेस करेंगे. फॉर एग्ज़ाम्पल सेंटेंस हमारा है आई वुड लाइक ए रेस्पॉन्स. आई वुड लाइक ए रेस्पॉन्स ये हमारा सेंटेंस है, लेकिन एज इंटरप्टर हमने क्या यूज़ किया है, देयरफॉर. आई वुड देयरफॉर लाइक ए रेस्पॉन्स. सो देयरफॉर के पहले और देयरफॉर के जस्ट बाद हमने कॉमा को यूज़ किया है. सो दीज आर द रूल्स फॉर यूजिंग एलिप्सिस मार्क फुल स्टॉप एंड कॉमा. Do study at your home, stay home, stay safe. Thank you all.